हेलो फ्रेंड्स, भारती किचन में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको काढ़ा बनाना सिखाऊंगी। कोरोना काल के दौरान जो हम लोगों को खांसी जुकाम या गले में खराश हो जाती है तो उसका इलाज हम घर में ही कर सकते हैं, जिससे कि हमें हॉस्पिटल ना जाना पड़े। और आजकल हॉस्पिटल जाने से जितना बचेंगे उतना ही अच्छा है। अगर आपको खांसी या सांस लेने में थोड़ी भी दिक्कत हो रही है, आपको कुछ महसूस हो रहा है, नाक बंद है, तो आप ये काढ़ा बनाकर पिएं और इसको पीने से आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। तो चलो मैं दिखाती हूँ काढ़ा कैसे बनेगा। के लिए हमें काढ़ा बनाने के लिए चाहिए 1 इंच अदरक का टुकड़ा, थोड़ा सा गुड़, वैसे देखा जाए गुड़ तो 2 टेबल स्पून है, और 1 पिंच हल्दी, 20 काली मिर्च के दाने, 5 लौंग, 1 दालचीनी का टुकड़ा 1 इंच का, 1 टीस्पून अजवाइन, 5-6 तुलसी के पत्ते, 1 नींबू का रस जो हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। अब हम एक बर्तन ले लें। ये मैं 2 गिलास पानी में बनाना बता रही हूँ। 2 गिलास पानी में से 1 गिलास ही काढ़ा बचेगा आपका। तो 2 गिलास पानी डालें। अदरक को कूट कर डाल दें। तुलसी के पत्ते तोड़कर छोटे छोटे करके डाल दें, जिससे कि इनका अच्छे से अर्क इसके अंदर निकल आए। हल्दी, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी का टुकड़ा, अजवाइन। अगर आपको पुदीना मिलता है तो इसके अंदर पुदीना भी डालें, 4-5 पत्ती, बहुत ही अच्छा रहता है गले के लिए। गुड़ भी डाल दें ऐसे ही। नींबू हम बाद में यूज करेंगे जब हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो जाएगा। अब हम इस काढ़े को धीमी आंच पर तब तक पकाएंगे जब तक ये गिलास ना रह जाए। देखिए फ्रेंड्स, ये कितनी अच्छी तरह पक रहा है और अब ये आधा हो चुका है। अब मैं इसको ठंडा करके छान लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये छान लिया है और ये देखो 1 गिलास निकला है पूरा। ठीक है, और ये 2 लोग पी सकते हैं आधा आधा। अब इसमें हम नींबू निचोड़ेंगे। 1 नींबू का रस। अगर आपके पास गुड़ ना हो फिर भी आप बना सकते हो। इसमें 1 चम्मच शहद मिला के पी सकते हो। इस काढ़े को सुबह शाम पीना है। तैयार हो गया है। इस काढ़े को आप सुबह शाम पिएं। अगर खराशे हैं, खांसी है, जुकाम है तो इसे सुबह शाम लगातार 10-15 दिन तक पिएं। आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। और अस्पताल ना जाएं, घर में ही घरेलू दवाइयों से अपना इलाज करें। घरेलू चीज़ों से वो ज़्यादा ही नेचुरल होती हैं और हमारी सेहत के लिए अच्छी होती हैं। तो जैसा कि मैंने कहा, लिखा है अपने यूट्यूब चैनल पर कि हमारे किचन से सेहत भी और स्वाद भी। तो आज पहली वीडियो में ये डाल रही हूँ काढ़ा। इसे बनाकर पिएं। अगर आपके घर में किसी को भी ये परेशानी है तो उसे पिलाएं। थैंक यू। ठीक है ये।